الله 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 الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ اسٹیج پر بھارت کی تصویر بیٹھی ہے یہ گلدستہ ہے جو یہاں اس خاندان احرار نے ایک صدی سے بھی زیادہ کی قربانیوں کے نتیجے میں سجایا ہے یہ جو خاندان ہے جس کے ایک فرد تھے بہت محبوب فرد مولانا حبیب الرحمن ثانی لدھیانوی ان کے دادا پردادا بہت اوپر تھے یہ خاندان ایک مثالی اور آئیڈیل خاندان رہا ہے اپنے خیالات کے لحاظ سے اپنے عقیدوں کے لحاظ سے اپنی قربانیوں کے لحاظ سے اپنی محنتوں اور محبتوں کے لحاظ سے اس خاندان کے ایک بھرپور وارث تھے مولانا حبیب الرحمن ثانی لدھیانوی میں کافی بیمار حالت میں چل رہا ہوں مجھے ڈاکٹروں نے سفر پر سخت پابندی لگا رکھی تھی لیکن میں اس سعادت سے اپنے کو محروم نہیں کرنا چاہتا اس لیے کہ حق گوئی اور بے باکی جرأت بہادری سچ کی گواہی صاف صاف دینا اور ظالم کے سامنے اس کو ظالم کہنا ظلم کے خلاف آواز بلند کرنا اس کا رواج کم ہوتا جا رہا ہے جبکہ اس کی ضرورت بڑھتی جا رہی ہے آپ اشارے کو سمجھ رہے ہوں گے کہ ظلم بڑھتا جا رہا ہے مگر ظلم کو روکنے کی کوشش کرنے والے کم ہوتے جا رہے ہیں ایسے موقع پر ایسے کسی پروگرام میں شریک ہونا یہ صرف ایک تعزیت کا فرض ادا کرنے کے لیے نہیں ہے بلکہ آئندہ کے لیے اپنے ارادوں کو مضبوط کرنے کے لیے جی چاہتا ہے کہ میں اس موقع پر مولانا حبیب الرحمن ثانی لدھیانوی کے روح کو بھی سلام بھیجوں ان کے باپ دادا ان کے خاندان کے تمام بزرگ جن کی لمبی تاریخ ہے ان کو بھی سلام بھیجوں میں بابا گرو نانک کی مقدس روح کو بھی سلام بھیجوں میں مردانہ صاحب کی روح کو بھی سلام بھیجوں میں پنجاب کی سرزمین کو بھی سلام بھیجوں اور پورے بھارت کی طرف سے پنجاب کے اس بھائی چارے اور ایک مثالی معاشرہ اور سماج جو آپ سب نے یہاں مل جل کر قائم کیا شاہی امام مولانا حبیب الرحمن ثانی لدھیانوی کی قیادت میں کہنے کو تو وہ شاہی امام تھے لیکن جہاں تک میں جانتا ہوں وہ فقیر زندگی بھر فقیر رہے اور اصلی شاہ وہی ہوتا ہے جو دل کا فقیر ہو انہوں نے جس طرح یہاں پر ایکتا اور اتحاد کا ماحول کا بنایا وہ خوشامد نہیں کرتے تھے وہ چاپلوسی نہیں کرتے تھے
वो गलत को गलत कहते थे, वो सही को सही कहते थे, किसी को कोई बात बुरी लगे इसकी परवाह नहीं करते थे, वो गरीबों की खिदमत और सेवा करते थे, वो सबको मेल के दरमियान इत्तेहाद पैदा करने के लिए जिंदगी भर मेहनत करते रहे। क्या मैं ये उम्मीद करूं, और ये सवाल मैं आपसे कर रहा हूं, क्या मैं ये उम्मीद करूं कि ये पंजाब का ये माहौल, ये भाईचारे का ये माहौल, ये पंजाब से ये पंजाब तक महदूद नहीं रहेगा। अब हमारे जवां उम्र और जवां हिम्मत अजीज तरीन भाई और दोस्त और साथी उस्मान की क्यादत में आप सबके तआवुन से पूरे भारत में ये भाईचारे का माहौल बने। आप इस भाईचारे की मिसाल देखिए कि आज जब मैं यहां पहुंचा लुधियाना तो मुझे ये बताया गया कि आपके मेजबान कौन हैं, परमपाल सिंह जी हैं और दूसरे भाई का मुझे नाम नहीं याद रहा, गुरसाहब सिंह, ये मेजबान, ये है माहौल, ऐसा ही होना चाहिए और रोज होना चाहिए, हर गली और हर चौराहे पर होना चाहिए, हर मोहल्ले, हर गांव, हर तहसील, हर शहर में होना चाहिए। इसी का नाम भारत है। भारत पहचाना जाता था भाईचारे से, अब पहचाना जाने लगा नफरत से। इस नफरत के माहौल को बदलना यह सब हमारी और आपकी जिम्मेदारी है। मैं ये उम्मीद लेकर आया हूँ और आपकी तरफ से इस उम्मीद में इजाफा लेकर वापस जाना चाहता हूँ कि इस भाईचारे को आप लुधियाने और पंजाब से लेकर भारत के एक एक गांव तक पहुंचाएंगे। भारत की जमीन प्यासी है, आप में सलाहियत है, आप में क्षमता है। मैं पहले भी कह चुका हूँ, यहाँ ऐसी मुकद्दस रूहें गुजरी हैं, यहाँ ऐसे अजीम रहनुमा गुजरे हैं जिन्होंने दरअसल मजहब की हकीकत को समझा था। इस्लाम की हकीकत मुसलमान समझ जाए और सिख धर्म की हकीकत सिख भाई समझ जाए, सिर्फ ये दो समाज अपने धर्मों की हकीकत को समझ जाए, सच्चाई को समझ जाए, आडंबरों से निकले, स्पिरिट और आत्मा को समझ जाए, तो पूरे भारत नहीं पूरे विश्व को सजाने के लिए काफी। नारा पूरे भारत के समाज की तरफ से कहने की हिम्मत करता हूँ, सिर्फ मुस्लिम समाज की तरफ से नहीं, इसलिए कि मेरे रिश्ते, मेरे ताल्लुकात, मेरा संबंध, मेरा उठना बैठना मिलना जुलना जितना मुसलमानों के साथ है उतना ही यहाँ के मजलूम समाज के साथ है, दलितों के साथ है, एससी एसटी के साथ है, ओबीसी के साथ है, सिख भाइयों के साथ है, क्रिश्चियन भाइयों के साथ है, लिंगायत भाइयों के साथ है, बुद्धिस्ट लोगों के साथ है। मैं उन सब का दर्द आपके सामने रखने के लिए आया हूँ। ये कहना चाहता हूँ कि आप अपने को मामूली मत समझिए। आपके नाम अगर रोजाना अखबारात में न छपते हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप देश में क्रांति नहीं ला सकते। आप में सलाहियत है, उसकी वजह यह है कि आपको ऐसे धर्मगुरु मिले, आपको ऐसे रहनुमा मिले, आपको ऐसी शिक्षा मिली, आपको ऐसी तालीम मिली, आपको ऐसी तरबियत मिली। और सलाम भेजता हूँ मौलाना अब्दुर्रहमान की रूह को कि वो उस्मान जैसा एक सारे बहादुर जवान उम्र जा हिम्मत बेटा और जानशीन छोड़ के गए हैं। उस्मान अपने को अकेला मत समझना, अपने को अकेला मत समझना, अल्लाह की मदद तुम्हारे साथ है, अल्लाह की मदद तुम्हारे साथ है, नेक बंदों की दुआएं तुम्हारे साथ हैं, गरीबों की दुआएं तुम्हारे खानदान के साथ हैं। मैं यकीन दिलाता हूँ तुम्हारे बच्चे जी अहरार का झंडा बुलंद करेंगे। ये खानदान जिस तरह पहले माजी में इसने
इसने समाज से कुछ नहीं लिया, मोहब्बत के सिवा, और समाज को सब कुछ दिया। आप गौर तो करें, मौलाना हबीबुर रहमान लुधियानवी, जिनके नाम पर मौलाना हबीबुर रहमान सानी का नाम रखा गया था, जो उनके पोते थे, रईस अहरार, 14 साल उन्होंने जेल में गुजारे, बार बार जेल गए। क्यों जेल गए? इसलिए कि अंग्रेज सरकार के जुल्म के खिलाफ आवाज उठाते थे और देश को आजाद कराने के लिए कुर्बानियां देते थे। शायद कितनी कुर्बानी, मुझे जहां तक याद है, देश की आजादी के लिए किसी और लीडर ने नहीं दी जैसे उसने। मगर कमाल है, न उन्होंने कोठी ली, न बंगला लिया, न अलाउंस लिया, न पेंशन ली। आप आज भी देख लो उनका खानदान किस घर में रहता है। कोई सरकारी इनाम नहीं, कोई सरकारी सहूलत नहीं। जो कुछ है तो अपने खून पसीने की कमाई से उन्होंने हलाल कमाई अपने बच्चों को खिलाई, और जो हलाल कमाई खाता है उसी में बहादुरी होती है, उसी में हकगोई की सलाहियत होती है। इसलिए आप उस्मान का साथ देंगे? हाथ उठाकर कहिए, आप उस्मान को अपना कायद मानिए, आप उस्मान को अपना अमीर मानिए। आप इतिहास का एक जबरदस्त एक मौका, एक नमूना बनकर दिखाइए, और ये दिखाइए कि अगले साल फिर किसी मौके पर ऐसे बहुत बड़ा जलसा करके आप ये साबित करें कि ये पैगाम उन घरों में भी पहुंच गया जिन घरों में नहीं पहुंचा था। अभी मैंने जहां तक समझा, ये भी अंदाजा हुआ मुझको कि 10 अक्टूबर को कोई और बड़ा प्रोग्राम हमारे सिख भाइयों की तरफ से होने जा रहा है। मैं बहुत मुबारकबाद देता हूँ इन सिख भाइयों को, धर्म गुरुओं को, इन तमाम भाइयों और बहनों को जिन्होंने इस प्रोग्राम का ऐलान किया। और मैं अपनी तरफ से भी आपसे अपील करता हूँ कि आप इससे भी ज्यादा बड़ी तादाद में उस प्रोग्राम में शरीक हों। अब नमाज का अजान का वक्त हो रहा है और शायद जलसे के भी इख्तिताम का वक्त हो रहा है। मैं अब आपसे इजाजत चाहता हूँ। आप ये जरूर वादा कीजिए कि आप रोजाना मौलाना हबीबुर रहमान के लिए रोजाना दुआ कीजिएगा। अल्लाह के नेक बंदों के लिए दुआ करने से खुद अपने को बहुत फायदा होता है। जज़ाकुमुल्लाह, बारकल्लाहु फीकुम। अल्लाह ताला आप सबको नजरे बस से बचाए। इत्तेहाद, इत्तेहाद और इत्तेहाद, एकता, एकता और एकता। जज़ाकुमुल्लाह। Allahu